नमस्कार गाइस। और आज मैं करने वाला हूँ अनबॉक्सिंग। तो आज हमारे पास है ये एमआई। तो देखते हैं इसके अंदर क्या है, काटते हैं, खोलते हैं और हमारा जो बड़ा क्रूशियल वाला टाइम है उसे ना वेस्ट करते हुए गोल करते हैं। तो यहाँ पर अब आप लोग जैसे कि देख सकते हैं हमारा बॉक्स पड़ा हुआ है। तो फिर इसका तो मैं आज कत्ल करके अब हम ये चीज, क्या आप लोग तैयार हैं देखने के लिए? इन 5 and 1 लेट्स सी। 1000 रुपया खर्चे। ओ सामान आ गया। So let's clear the mess. Tiring and we're back. ये रहा हमारा बॉक्स। This is caused by GS430 mainly giving headphones, and ये देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। कह रहे हैं this is compatible with PC, laptop, PS4, Xbox One and mobile। तो मेरे को ये चीज़ ज़रूर बताइएगा that can I connect it with the PlayStation 5 because I'm planning to buy one, not of course pre-order because I pre-order one। क्या करें, ये ज़िंदगी ऐसी ही है भाई लोगों। तो सबसे पहले हमें इसमें मिलता है एक इंस्ट्रक्शन मैनुअल जो ये लोग खुद भी नहीं पढ़ते होंगे। ओह लुकिंग गुड यार। ओके, एक 3.5 जैक है ये। Oh, they are looking quite good यार। I like them। So इनको पहन लेते हैं फटाफट। Okay, wait। I think now they are good। Mic। Okay, I think it's good। चलिए, हेडफोन्स तो पहन लिए। अब ऐसा करते हैं, इन्हें फटाफट अपने उससे कनेक्ट करते हैं, यानी कि लैपटॉप से कनेक्ट करते हैं और लेट्स सी हाउ गुड दे वर्क और हाउ गुड दे डोंट। So 5। बट आप फिलहाल हेडफोन्स को देख लीजिए। आई लाइक दिस इफेक्ट। सो मैंने खोल लिया है। So now I will play some audio and video। So let me see one thing। मैंने USB डिस्कनेक्ट करी तो लाइट्स बंद हो गई, राइट? USB कनेक्ट करी तो लाइट्स ऑन। गुड। अब ऐसा करते हैं टू चेक द माइक if it's working or not। I will call my friend। उसको डिस्कॉर्ड पे बुलाऊंगा एंड डिस्कॉर्ड पे जैसी बात है आई विल मीट यू देन। एक चीज़ मेरे को बस थोड़ी सी लग रही है, ये ज़रा ऑन ऐसे है थोड़े से, तो ना मेरे लिए थोड़ा सा वियर्ड होगा बिकॉज मैंने ऑन ईयर हेडफोन्स कभी नहीं पहने। लाइक इनमें पूरे कानों को कवर कर लिया है। ऐसे हेडफोन मैंने पहली बार पहने। Earlier also I used to have headphones but वो exactly ऐसे नहीं थे यार। But let's see how they are gonna work। वो भी शॉक हो जाएगा देख के कि भाई तूने नए हेडफोन्स कैसे खरीद लिए इतनी जल्दी। So let's meet you in a sec। गाइस मेरा दोस्त आ चुका है, अब उसको मैं दिखाने वाला हूँ।
ये अब तेरे को कुछ बहुत ही ओपी दिखाने वाला हूँ, ये देख। गेमिंग हेडफोन्स अब भी डिलीवर हुए, ये देख। अभी जस्ट मैंने डब्बा ही खोला है कॉस्मिक बाइट के। ये है कुछ अराउंड 1 मिनट, ये देखो। एंड गाइस सी हियर, ही इज हियर शोरिशिंग। यप, तो अब हाँ, ये है कुछ अराउंड 1000 के। तो गाइज, ये था मेरा इन हेडफोन्स का रिव्यू। अकॉर्डिंग टू माई फ्रेंड एंड अकॉर्डिंग टू मी ऑल्सो, इन हेडफोन्स की आवाज़ बहुत अच्छी है। एंड इफ़ ये आपको 1000 तक मिले तो आप लोगों को ज़रूर बाय कर लेना चाहिए। दिस इज़ वर्थ इट। एंड मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आप अपना थोड़ा बजट इंक्रीज़ कर सकते हैं तो आप इंक्रीज़ करके 1500 तक किसी और ब्रांड के ले लो। ये अच्छे हैं बट आई थिंक दे आर अ लिटिल अनकंफर्टेबल। तो अब गाइस, मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना तो भूलना ही मत। तब तक के लिए अच्छा चलता हूँ, अगली वीडियो तक याद रखना।